तारीख की शाम को फिर उसने उल्टी किया, पेट दुख रहा, सर दुख रहा बोल रहा था, बुखार भी था उसको हल्का। वहाँ जब सरकारी ले गए तो उनने बॉटल लगाया तो वहाँ से आग बंद कर दी थी छिंदवाड़ा जिला हॉस्पिटल से। छिंदवाड़ा के ये वो माता पिता हैं जिनके बच्चों की जान उस दवा ने ले ली जिसे उन्होंने इलाज के भरोसे पिलाया था। जहरीले कफ सिरप ने बच्चों की किडनी फेल कर दी, पेशाब बंद हो गई और डायलिसिस शुरू हो गया। इलाज में किसी माँ के कानों के झुमके चले गए, पर बेटा फिर भी नहीं बच पाया। हमारे पास 7 लाख से ऊपर का भी आया बजट, तो हमने उठाए हैं सब बच्चा बच जाता है, इसी के लिए इतना सब कुछ किया। पूरा वीडियो देखिए दैनिक भास्कर ऐप पर।